घरे घरे थंडा काश ज्वर ज्वर कमी जाउछि थंडा भी छाड़ी जाउछि हेले छाड़ीबार ना धरुनी काश 2 ରୁ 3 सप्ताह लगी रही खुखा पाग बदलले थंडा काश ज्वर आदि साधारण कथा हेले समस्त मुहरे एबे सेई गोटिए कथा एबे सहजरे छाड़ुनी थंडा काश एवं तंटी दरज औषध खाइले थंडा कमी जाउछि सिना हेले नाकेदम कर सारानी लहरिया काश छोट पिलांक ठारू वयस्क पर्यंत समस्ते नयंत 2 ରୁ 3 सप्ताह जाए काश लगी रही राति अधिक काश होतबारु निद हजि जाउछि अल्प कफ पड़ुछि सुखिला काश भी होछि औषध एवं कफ सिरप किछि भी काम करनी लोके फुसफुस संक्रमण एवं छाती रोग आशंका करी भयभीत भी होउछन्ति सेबडे हॉस्पिटल ओपीडी रे थंडा एवं काश रोगी संख्या बढ़िथिबा कहिसन्ति डाक्टर थंडा परिवेश एवं थंडा पानीयरु लोकंकु दूरेई रहिबाकू परामर्श दैछन्ति जिते थोड़ा आम औषध खाइला से कमुने थंडा सब बेड़े बेड़े रोचे ए सप्ताह है कि थंडाटा से रोगटा चारियार समस्त 90% लोक थंडा रुए तो खासटा कमुने जमा हो गला 15 दिन तो से मेडिसिन नामक ये आसती मोर है 8-10 दिन जे छाड़ू नहीं जमा कफ जो खासटा हो राति तो शोई होनी डॉक्टर कहला ठीक हो प्रतिकार हूँ मेन हूँ ठंडा जिनस को अवॉइड करिवो एसी को अवॉइड करिवो कोल्ड ड्रिंक्स अवॉइड करिवो दही खटा सॉस एगुड़ाक अवॉइड करिवो ता छड़ा जार तंटी बथा हूँ आगे हूँ लुण पानी गर्गलिंग भूताणु संक्रमण होता थंडा काश और ज्वर भल होगा प्राय 7 दिन लगे बोली कहते भुवनेश्वर एम्स डाक्तर एबे भूताणु निजर आंटीजेन बा बाह्य संरचना बदलाउथबारु सुस्थ होगाकू अधिक दिन लगुच एथिपाई लोक माने व्यस्त होगा जरूरी नुहे तेबे केतेक निर्दिष्ट लक्षण देखिले तुरंत डाक्तर परामर्श नेबा जरूरी सेगुड़िक है 3 ରୁ 4 दिन थंडा सहित 102 डिग्री रु अधिक ज्वर रहिबा काशरे अधिक कफ और कफरे रक्त पड़ा धईसई और हालिया लगे इत्यादि श्वासरोग मधुमेह उच्च रक्तचाप थिले किंबा वयोवृद्ध को थंडा लगी रही डाक्तर परामर्श नेबा उचित 2 वीक्स 3 वीक्स पर्यंत लोकंकर ज्वर कमी जाउछि किंतु काश कंटिन्यूअस काश लगी रोची सुखिला काश होउछि टिके टिके कफ पड़ुछि से माने राति रे सोइला बेले असुविधा होउछि काश जो निद भांगी जाउछि धीरे धीरे भाइरस तांकर एंटीजेन चेंज करूछंती सेथिपई बॉडी धीरे धीरे टिके अधिका समय नउछि तांको अगेंस्ट रे काम करिया पे तांको अगेंस्ट रे रिकवरी पाइबा पे तो सेथिपई ए डिलेटा बा ए डेरीटा होउछि तो एई सब केस रे आपन को डाक्टर को परामर्श नबा उचित डाक्तर बिना परामर्श में एंटीबायोटिक कफ सिरप किंबा अन्य कौन सी औषध खातु नहीं कटकरू कालीचरण रंजित और भुवनेश्वर अनुज दास का रिपोर्ट कनेक्ट न्यूज।